दोस्तों, आज मैं आप लोगों को श्वसन तंत्र के रोगी से रोग संबंधी इतिहास एवं वर्तमान लक्षणों की जानकारी प्राप्त करवाने जा रहा हूँ। श्वसन तंत्र के रोग से पीड़ित रोगी का मूल्यांकन करते समय सर्वप्रथम रोगी से रोग के बारे में पूरी जानकारी ली जाती है, जैसे श्वास रोग, रोगी कितने समय से इस रोग से पीड़ित है, क्या रोगी के परिवार में किसी दूसरे व्यक्ति को या रोगी के बाबा दादा दादी नाना नानी आदि को यह रोग था, किस वस्तु या चीज़ का प्रयोग करने से रोग का दौरा पड़ जाता है, क्या रोगी को खांसी आती है, क्या खांसी में बलगम आता है या कभी रोगी के बलगम में रक्त आया था आदि। इस प्रकार हम देखते हैं कि सभी जानकारी लक्षणों पर आधारित प्रश्नों द्वारा ली जाती है। अतः इस संस्थान से संबंधित रोग के लक्षणों का पूर्ण ज्ञान अति आवश्यक है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि इस तरह की अगर सिम्टम दिखाई पड़े तो चेस्ट स्पेशलिस्ट से आपको दिखाना है। श्वसन संस्थान से पीड़ित रोगी के निम्नलिखित 6 मुख्य लक्षण पाए जाते हैं। दोस्तों, 6 मुख्य लक्षण पाए जाते हैं, जैसे ए हो गया खांसी कॉफ, बी हो गया बलगम एस्टपम, 3 हो गया बलगम में रक्त आना हेमोपटाइसिस, श्वास कष्ट डिस्पेनिया, छाती में दर्द चेस्ट पेन, ध्वनि युक्त श्वसन वेजिंग, ज्वर फीवर आना, पसीना आना स्वेटिंग, अरुचि एनोरेक्सिया हो जाना, भूख न लगना, कमजोरी वीकनेस हो जाना, है ना, वजन का कम होना, लॉस ऑफ वेट, है ना, ये सब सिम्टम्स। अब आपको मैं बता दूं कि खांसी कफ बंद कंठ द्वार श्वास नली का मुख्य ग्लोटिस से उत्पन्न तीव्रता के साथ हवा का बाहर निकलना खांसी कहलाता है। खांसी एक रक्षात्मक प्रक्रिया है। दोस्तों, यह प्रक्रिया खांसी श्वास प्रणाल ट्रेकिया तथा श्वसनी ब्रोंकुस में किसी बाह्य पदार्थ फेरिंग सुब्टमेनेंस के प्रवेश को रोकती है। खांसी श्वसनीय स्लैमिक कला रेस्पिरेटरी मस्कोस मेम्ब्रेन्स में क्षोभ आयरेशन होने से उत्पन्न होती है। श्वास प्रणाल श्वसनीय वृक्ष ट्रेकिया ब्रोंकियल ट्री की श्लेष्मा कला मस्कोस मेम्ब्रेन्स में बहुत सारे ग्राही रेस प्रोड्स एक संवेदी तंत्रिका तंत्र जो उद्दीपनों स्टिमुली को ग्रहण करके उनको संचारित करता है। अंग पाए जाते हैं। ये ग्राहक रेस्प्रोर्स श्वास प्रणाल एवं श्वसनीय वृक्ष की श्लेष्मा कला में होने वाले क्षोभ से उत्पन्न उद्दीपन को ग्रहण करके मेडुला मस्तिष्क का एक भाग जो ऊपर प्रोन्स तथा नीचे सुषुम्नार्जु के साथ अग्रसारित हो जाता है में संचारित कर देते हैं। मेडुला में क्रॉस केंद्र कॉफ सेंटर होता है जो काश प्रति वर्ष कफ रिफ्लेक्स किसी उद्दीपन स्टिमुलस के प्रति एक अनैच्छिक अनुक्रिया इन्वोलेंट्री रेस्पॉन्स जो उद्दीपन के बिंदु तथा अनुक्रिया करने वाले अंगपेशी मस्कुल्स या ग्रंथि ग्लैंड्स के बीच स्थित तंत्रिका मार्ग न्यूरल पैथवे पर निर्भर करती है। यह मार्ग प्रतिवर्ष चाप रिफ्लेक्स आर्क कहलाता है।
को उत्पन्न करता है। दोस्तों, इसकी जानकारी आप लोग अच्छा से लें, ग्रहण करें। आगे श्वसन संस्थान के रोगों से पीड़ित रोगी में खांसी का लक्षण होने पर रोगों का निदान लिए प्रायः निम्नलिखित लक्षणों के आधार पर जानकारी की जाती है। पहला, खांसी कब और कैसे प्रारंभ हुई, रोगी से जानकारी करते हैं। खांसी कितने समय से है, यदि खांसी काफ़ी लंबे समय से है तो रोगी श्वसन तंत्र संबंधी जीर्ण संक्रमण, क्रोनिक इन्फेक्शन, क्रोनिक मीन्स दोस्तों पुराना होता है, मैंने पुराना इन्फेक्शन, क्षय रोग, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस या जीर्ण प्रत्युर्जता, क्रोनिक एलर्जी से पीड़ित होगा। ये दो सिस्टम हो सकता है, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस और दूसरा क्रोनिक एलर्जी से पीड़ित होगा, पुराना खांसी है। यदि खांसी कुछ ही समय से अचानक प्रारंभ हुई है तो यह बाह्य वस्तु तीव्र विक्षोभ, एक्यूट आयरेशन, तीव्र संक्रमण, एक्यूट इन्फेक्शन या तीव्र एलर्जी, एक्यूट एलर्जी को दर्शाती है। खांसी किस प्रकार टाइप की है, विभिन्न रोगों में खांसी विभिन्न प्रकार की पाई जाती है, जैसे सूखी खांसी, ड्राई कॉफ, गीली खांसी, वेट प्रोडक्टिव कॉफ आदि। रोगी को सूखी खांसी होना निम्नलिखित रोग को दर्शाता है। ऊपरी श्वसन मार्ग का संक्रमण, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ऊपरी श्वसन मार्गीय क्षोभण, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, आयरेशन, फुक्सफियस क्षय की प्रारंभिक अवस्था, ईयरली स्टेज ऑफ पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, श्वसन नलियों का कैंसर, ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा। पांचवा होता है धूम्रपान करने वाले को भी खांसी, स्मोकर खांसी, अंतरालीय तंतुमयता, इंटेस्टिनल फिब्रोसिस, किसी ऊतक के अंतरावकाश में होने वाली तंतुमया जैसे निमोनिया या फुक्सफियस क्षमा, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस के पश्चात फेफड़ों लैंग्स में तंतुमयता होना, श्वसनिका दमा, ब्रोंकियल अस्थमा, फुफ्फुस रोधगलन, पल्मोनरी इन्फेक्शन, मानसिक रोग के कारण उत्पन्न होने वाली खांसी, सख्त क्षोभक सूखी खांसी, ऐसी सूखी खांसी जो गले में बहुत ही क्षोभ उत्पन्न कर दे, श्वसन प्रणाल ट्रेकिया के क्षोभण आयरेशन को दर्शाती है। यह प्रायः श्वसन प्रणाल पर पड़ने वाली बाहरी दबाव के कारण उत्पन्न होता है। उन्माद हिस्टीरिया से पीड़ित रोगी को जोड़ जोड़ की आवाज़ के साथ सूखी खांसी आती है ना। गीली खांसी निम्नलिखित रोग को दर्शाती है, बलगमदार खांसी या खांसी के साथ बलगम आना, प्रायः फुफ्फुसीय वितरणी, लैंग्स एब्सेस माने फफूंदी के संक्रमण, फंगल इन्फेक्शन, जीर्णकाश, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस तथा श्वसनी का विस्फार, ब्रोंकिलटाइसिस, श्वसन का फैलाव, डायलेशन ऑफ ब्रोंची को दर्शाता है। क्या खांसी के दौरे के रूप में होती है। यदि खांसी का दौरा पड़ता है तो रोगी श्वास दमा, ब्रोंकियल अस्थमा, कुकुर खांसी, हुपिंग कॉफ या हृदयपात, कार्डिक फेल्योर से पीड़ित हो सकता है। दोस्तों, तो आज मैं आपको श्वसन तंत्र के रोगी से रोग संबंधी इतिहास एवं बलगम लक्षणों की जानकारी प्राप्त करवाया। दोस्तों, मैं डॉक्टर संतोष मिश्रा, नशा रोग स्पेशलिस्ट एंड जनरल फिजिशियन। मेरा क्लिनिक है तीनफिड़िया, रेलवे स्टेशन से 10 कदम उत्तर साइड में राम लखन गुप्ता जी के मकान में। और मैं संतोष मिश्रा फिल्म्स के चैनल के माध्यम से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आप लोग अपने स्वास्थ्य की जानकारी लें। अगर इस तरह का लक्षण आप में पाए जाए या हो, आपके बच्चे चाहे किसी के अंदर हो, तो आप तुरंत चेस्ट स्पेशलिस्ट से जा कर के सलाह लें, दवा कराएं, है ना।
और इस मेरे चैनल को संतोष मिश्रा फिल्म्स मेरे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा मनोबल और आगे बढ़े। मैं आपको स्वास्थ्य संबंधी जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा देता रहूं। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।